वेलकम टू माय चैनल। मैं डॉक्टर रितु जैन, मैं एक होम्योपैथिक कंसल्टेंट हूँ और आज मैं जिस टॉपिक पे आपसे बात करने वाली हूँ वो है कफ सिरप। तो कफ सिरप के बारे में आपको जानकारी दूंगी कि वो कफ सिरप कौन सा है और उससे क्या बेनिफिट्स मिल सकते हैं, उसकी क्या डोजेस हो सकती हैं। और आज जैसे कि अभी वेदर चल रहा है, सर्दी जुकाम बहुत कॉमन होता है, बच्चे भीग के आते हैं, खांसी लंबे समय तक चलती रहती है, तो उसे ऐसे फर्स्ट एड भी आप घर में रख सकते हैं। फर्स्ट एड की तरह आप रखिए और उसको जब भी बच्चों में खांसी शुरुआत दिख रही है आप दे सकते हो। जिसकी क्रॉनिक खांसी भी हो चुकी, पुरानी खांसी भी है, उनको भी दिया जा सकता है। तो आज मैं इसी पे कुछ जानकारी देना चाहूँगी आपको। तो सबसे पहले आप मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए अगर आप चाहते हैं इस तरीके से नोटिफिकेशंस मिलते रहे मेरे वीडियोस के। और आज के मेरा वीडियो आपको कैसा लगा, लाइक करके, शेयर करके, कमेंट करके ज़रूर बताइएगा। तो चलिए जानते हैं उस कफ सिरप के बारे में। तो स्पेशली आज मैं आपको एक ये ओमियो कफ सिरप के बारे में बताना चाहूँगी। ओमियो कफ सिरप जिसको कि आप एज ए फर्स्ट एड अपने घर पे रख सकते हैं, इसके मैं आज बेनिफिट्स बताना चाहूँगी। इसको मैं अभी काफ़ी दिनों से यूज़ कर रही हूँ क्लिनिक पे और इसके काफ़ी अच्छे रिजल्ट्स भी देख रही हूँ। चाहे वो एक्यूट कंडीशन हो, चाहे वो क्रॉनिक कंडीशन हो, चाहे वो बलगम खांसी हो, चाहे वो ड्राई कफ हो, तो वहाँ पर दोनों में बहुत ही इफेक्टिव है। तो ये खांसी की दवाई जिसको कि आप घर पे रख सकते हैं, बच्चों के लिए, बड़ों के लिए, बूढ़ों के लिए, सभी एज ग्रुप में ये बहुत ही इफेक्टिव है और ऑल टाइप ऑफ कफ में भी इफेक्टिव है। साथ ही साथ इसमें जैसे कि कॉम्बिनेशन पे बात करें तो इसमें र्यूमेक्स डला हुआ है, जस्टिशिया है, इपिकॉक है, स्पॉन्जिया है, ये स्टिक्टा है, एंटिमटाट है, कॉकुलस है, ड्रॉसेरा है, काफ़ी ज़्यादा जो है कॉम्बिनेशन है, स्नेगा है और बल्सम है। तो ये सारी जो मेडिसिन है, इनमें से कई सारी मेडिसिन ऐसी भी हैं जैसे कि स्पॉन्जिया है, एपिकॉक है, ये मेडिसिन ऐसी इसमें ऐड हैं जो कि आपको जहाँ पर स्पाज्मोडिक कफ्स होते हैं कुछ लोगों को, इवन जहाँ पर अस्थमा के अटैक है, अगर आपको बारिश में भीगने या ठंडी की वजह से अगर थोड़ा सा अस्थमेटिक भी हो रहे हैं आप, तो वहाँ पर भी यूज़ किया जा सकता है। तो ये बहुत ही इफ़ेक्टिव जो है मेडिसिन हो जाती है अस्थमा के पेशेंट्स के लिए भी एक्यूट कंडीशन में, जहाँ पर आपको बहुत ज़्यादा परेशानी हो रही है, तो वहाँ पर इसको दिया जा सकता है। तो स्पेशली जो है यहाँ पर अभी वेदर के हिसाब से जिन लोगों को बहुत जल्दी जल्दी हॉर्सनेस हो जाती है, गला खराब हो जाता है, थ्रोट पेन भी हो जाता है, क्योंकि इसमें और भी मेडिसिन डली हुई हैं, स्टिक्टा है, कॉकुलस है, ड्रॉसेरा है, जहाँ पर बहुत ही ज़्यादा खांसी होती है जिनको कि लंबे समय तक चलती है। कई बार सर्दी खांसी का जैसे वेदर चल रहा है, सर्दी होती है, सर्दी की दवाई लेने पे खांसी आना शुरू हो जाती है और फिर वो लंबे समय तक चलती रहती है। थोड़ी सी भी ठंडी हवा में गए बच्चे, क्योंकि वेदर जो है सर्द गर्म का हो रहा है, रात में जो है ठंडा वेदर हो जाता है और वहाँ पर आपने अगर फ़ैन, कूलर या एसी चालू करके रखा है तो वहाँ पर बच्चों को ठंड लग जाती है और खांसी आना शुरू हो जाती है। तो ये सारी कंडीशंस पे आप इसको यूज़ कर सकते हैं। जैसे कि मैंने बताया कि एक्यूट कंडीशन हो, इवन क्रॉनिक कंडीशन हो, दोनों में ही बहुत ही इफेक्टिव मेडिसिन हो जाती है आपकी ये मेडिसिन। तो यहाँ के इसके डोजेस पे बात करें मैं, तो चलिए डोजेस पे बात करें अगर, तो डोजेस जो है इसमें स्पेशली बहुत ज़्यादा हाई डोज नहीं है। इसमें एडल्ट के लिए जो डोज दी गई है स्पेशली, तो इसमें 2 स्पून देना है। एडल्ट है अगर तो 2 स्पून देना है, मतलब कि 10 ml देना है। 5 ml से 1 स्पून को मेजरमेंट किया जाता है और 2 स्पून देना है। दिन में 3 बार तक दिया जा सकता है, सुबह, शाम, दोपहर और रात। और चिल्ड्रन से अगर बच्चे 12 साल से कम हैं अगर वो, तो उनको सिर्फ 1 स्पून देना है, दिन में 3 बार देना है। और अगर बहुत ही कम खांसी है, हल्की खांसी है जो कि नहीं जा रही है, वहाँ पर इसको 1 चम्मच दिन में 2 बार तक भी दे के छोड़ सकते हैं, जिससे कि आपकी खांसी पूरे तरीके से ठीक हो जाएगी। और बहुत ही इफेक्टिव है, इजीली अवेलेबल है बीजेन की ओमियो कफ सिरप, जिसको आप यूज़ करिए सर्दी खांसी की दवाई जो कि आप घर में रख सकते हैं घरेलू उपचार की तरह। तो इसको आप यूज़ करिए और मुझे ज़रूर इसके रिजल्ट्स और फीडबैक ज़रूर दीजिएगा, क्योंकि मुझे काफ़ी अच्छे फीडबैक मिले हुए हैं मेरे क्लिनिक पे। तो आप भी ज़रूर बताइएगा। और आज का वीडियो कैसा लगा, लाइक करके, शेयर करके, कमेंट करके ज़रूर बताइएगा। थैंक यू।